कभी कभार बहुत से भाई बहनों को हिचकी आने लगती है। ये हिचकी जल्दी बंद ही नहीं होती है, रुक रुक कर दिन भर आती ही रहती है। 2-3 दिन भी हो जाता है आते ही रहती है। पानी आदि पीने के बाद भी समस्याएं बनी रहती है, गला दुखने लगता है। हिचकी बंद करने के लिए मुलेठी ही अच्छी औषधि है। थोड़ी सी मुलेठी लेकर पाउडर बनाकर 5 ग्राम ले लीजिए और शहद मिलाकर पेस्ट बना लीजिए। आराम आराम से इसे चाट लीजिए, हिचकी आना बंद हो जाती है। आवश्यक हो तो दिन में 2-3 बार प्रयोग कर लीजिए, हिचकी पूरी तरह बंद हो जाती है।